देखो मैं बताता हूँ अब प्रॉब्लम कहाँ होती है। अगर आप ट्रेन की चेन खींचते तो क्या क्या स्थिति हो सकती थी। तो भाई इस बंदे ने खींच दी है चेन ट्रेन की। सो रहा था, इसे लगा कोई हैंडल है पकड़ने का और इसने खींच दी ट्रेन की चेन। तो भाई ये अधिकारी आ रखे हैं, अभी आया था इलेक्ट्रीशियन, तो उसने पहले चेन को सही किया। अब ये अधिकारी से समझा रहा था कि आपके ऊपर केस भी हो सकता है। बहुत टाइम समझाया और भाई इस पे मतलब जो जो इसकी कंडीशन रहती है कि आपके ऊपर 1000 रुपये का जुर्माना और 6 महीने कुछ ऐसी कैद वैद का होता है, तो बहुत सारा समझाया। और लास्ट मोमेंट पे इसे उतारा और अपने साथ ले गया, जो जो इसके साथ था उसे भी साथ ले गया। और फिर हुआ ए होगा, क्योंकि जो वहाँ थे उन लोगों ने बताया कि इसके घर पे 2-4 पुलिस वाले भी जाएंगे वेरीफाई करने के कोई कहीं आतंकवादी तो नहीं, क्योंकि ट्रेन इसकी वजह से 15 मिनट लेट हुई थी, जिसके कारण अगर कुछ भी अनहोनी होती है यात्रियों को तो भाई इससे मतलब वेरीफाई किया जाएगा कि इसने इंटेंशनली किया या अनइंटेंशनली किया है।